दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर इनके पाठशाला में। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं रेस्पिरेटरी सिरप के बारे में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि रेस्पिरेटरी सिरप क्या होती है, इसे किस कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है और क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। जानेंगे कि कितनी कीमत देकर हम इसे मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, वीडियो को स्किप नहीं करें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही दवाओं से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी, इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि रेस्पिरेटरी सिरप आता है होती क्या है। रेस्पिरेटरी सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा होती है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी हो रही है, ड्राई कफ हो रहा है, तो इसी कंडीशन में हर व्यक्ति रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें क्योंकि क्लोरफेनेमाइड मेलेट मिला हुआ होता है, इसलिए इसका इस्तेमाल एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी किया जाता है। एलर्जी के लक्षण जैसे कि दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को छींकें आ रही हैं, आंखों से पानी आ रहा है, नाक बह रही है, गले में जलन है, या फिर किसी व्यक्ति की नाक बह रही है, इसी कंडीशन में वह व्यक्ति रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल कर सकता है। रेस्पिरेटरी सिरप को स्मार्ट फ्लेवर के द्वारा बनाया जाता है, जिससे कि आप किसी भी नजदीकी मेडिकल स्टोर से 65 रुपए देकर खरीद सकते हैं। जैसे हम बात कर रहे हैं दोस्तों इसके सॉल्ट कॉम्पोजिशन की, तो आपको इसमें क्लोरफेनेमाइड मेलेट देखने को मिलता है, डेक्स्ट्रोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड देखने को मिलता है, ट्राइएथेन हाइड्रोक्लोराइड देखने को मिलता है। यदि हम बात करें इनकी स्ट्रेंथ की, तो क्लोरफेनेमाइड मेलेट 2 mg देखने को मिलता है, डेक्स्ट्रोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg, ट्राइएथेन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg देखने को मिलता है। इन सभी तत्वों से मिलकर रेस्पिरेटरी सिरप को बनाया जाता है। यदि हम बात करें दोस्तों रेस्पिरेटरी सिरप के साइड इफेक्ट्स की, तो यदि कोई व्यक्ति रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल करता है तो उसमें कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकता है, जैसे कि नींद आना। ये कॉमन साइड इफेक्ट होता है क्योंकि इसमें क्लोरोक्विन मिला होता है। इसका की साइड इफेक्ट देखने को मिलता है कि इसको इस्तेमाल करने पर व्यक्ति को नींद आने लगती है। इसलिए यदि कोई व्यक्ति रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल करता है तो उसे नींद आ सकती है, उसके पेट में अपच हो सकती है, सुस्ती जैसा वह व्यक्ति महसूस कर सकता है। उसे यदि बलगम वाली खांसी है तो उसका बलगम रुक सकता है। ये कुछ साइड इफेक्ट होते हैं जो कि रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल करने पर देखे जाते हैं। ये साइड इफेक्ट समय के साथ अपने आप सही हो जाते हैं। यदि सही ना हो, ये साइड इफेक्ट बने रहे तो अपने आसपास के डॉक्टर से संपर्क करें। यदि हम बात करें दोस्तों रेस्पिरेटरी सिरप के डोजेज की, यानी कि इसे किस प्रकार इस्तेमाल करना चाहिए, क्या इसकी डोज होती है, तो रेस्पिरेटरी सिरप को आप सुबह, शाम, दोपहर, यदि कोई व्यक्ति 14 साल से बड़ा है तो वह व्यक्ति सुबह, शाम, दोपहर दिन में 3 बार, तीन टाइम 10-10 ml रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र 14 साल से कम है तो आप उसे 5-5 ml रेस्पिरेटरी सिरप दे सकते हैं। अब यदि दोस्तों हम बात करें कि रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल करते समय हमें किन सावधानियों का ध्यान रखना है, तो यदि कोई व्यक्ति रेस्पिरेटरी सिरप का इस्तेमाल करता है तो उसे यह ध्यान रखना चाहिए कि वह इसकी ओवरडोज न, रेस्पिरेटरी सिरप को एक नॉर्मल डोज में इस्तेमाल करनी चाहिए। इसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल आपके शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। आप रेस्पिरेटरी सिरप की जब भी इस्तेमाल करते हैं तो आपको ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। यदि आप किसी प्रकार का हैवी मोटर्स मशीन ऑपरेट करते हैं तो आपको उनको ऑपरेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आपके एकाग्रता में, कंसिस्टेंसी में फर्क देखने को मिलता है। आपको नींद आ सकती है, सुस्ती आ सकती है, जिसके कारण कुछ प्रकार की अनहोनी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने
जिसको कि फेस टू फेस डिसरप्टिव। आई होप कि आपको आज की ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल एमके फार्मा को सब्सक्राइब। हम फिर मिलेंगे किसी नई दवा किसी नए मेडिसिन के रिव्यू के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आपका धन्यवाद।